ये फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम। रेसिपी करीज किचन में एक ऐसे कोफ्ते कबाब बन रहे हैं जिसके बाद आप जो है वो चिकन के, मटन के कोफ्ते भूल जाएंगे, बीफ के तक के भूल जाएंगे। तो इस रेसिपी के लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले एक प्याली आपने लेने हैं चने, उसको सिंपल बॉयल कर लेना है थोड़ा नमक डालकर। रात भर भिगो कर रख दीजिएगा मीठा सोडा डालकर। सुबह में धोकर वॉश करके थोड़ा सा नमक डाल के प्रेशर कुकर में बॉयल कर लेना है। तो एक प्याली आपने लेने हैं चने, उसको चॉपर में डाल के चॉप कर लेना है। इस तरह से आपने बिल्कुल एकदम मैश, यानी बिल्कुल, या तो मैश भी कर सकते हैं लेकिन उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, तो आप इजीली जो है आप इसे जो है वो कर सकते हैं चॉपर के अंदर। चॉपर में डाल के चॉप कर लीजिएगा इस तरह से, बिल्कुल एकदम जो है बारीक पीसना है आपने। तो इसे पिसा लिया, इसके अंदर शामिल करने हैं मसाले। अच्छा, सबसे पहले तो भुना हुआ सफ़ेद ज़ीरा शामिल कीजिएगा, तकरीबन 1 टीस्पून के करीब। फिर इसके अंदर लाल मिर्च का पाउडर जाएगा 1/2 टीस्पून, आप इसके अंदर शामिल कीजिएगा। फिर कुटी हुई लाल मिर्च आपने इसके अंदर इस्तेमाल करनी है ½ टीस्पून ही। तमाम मसालों के साथ फिर आपने इसके अंदर शामिल करना है हल्दी को, तकरीबन 1 से 2 चुटकी। फिर आप इसके अंदर धनिया पाउडर इस्तेमाल कीजिएगा, तकरीबन ½ टीस्पून ही। फिर ये तमाम मसालों के साथ आपने शामिल करना है लहसुन का जो है वो पाउडर, आप 1/2 टीस्पून इस्तेमाल कीजिएगा। और उसके साथ ही आप अगर चाहें तो आप पाउडर नहीं है तो आप इसकी जगह पेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर आपने इसके अंदर शामिल करना है तकरीबन 1 टीस्पून भरकर आपने इसके अंदर चाट मसाला, और 1/2 टीस्पून आप इसके अंदर गरम मसाला पाउडर इस्तेमाल करेंगे। नमक इसके अंदर 1/2 टीस्पून टू 1 टीस्पून के करीब जाएगा हस्ब ज़ायक़ा। उसके बाद आपने इसके अंदर शामिल करना है एक चॉप्ड किया प्याज दरमियानी साइज़ का, छोटा छोटा काट के इसके अंदर शामिल कर दीजिएगा। प्याज के साथ ही आपने 2 से 3 हरी मिर्चों काट के इसके अंदर शामिल कर देना है। इस मसाले को एक तरफ करते हैं। फिर आपने 2 अदद ब्रेड लेनी है, फ्रेश ब्रेड लीजिएगा, और ब्रेड लेकर सिंपली आपने इस तरह से लेनी है और उसके किनारे अलग नहीं करने हैं, यानी इसके जो ब्राउन वाला पार्ट है उसको आपने रिमूव नहीं करना। सिंपली आपने ग्रेटर से यूँ ग्रेट कर लेना है। अगर आप चाहें तो आप इसे हाथों से या फूड प्रोसेसर में डालकर भी इससे चूरा कर सकते हैं। तो ये लीजिए जनाब, मैंने इस तरह से 2 ब्रेड जो थी उनको अच्छे से मैंने इस तरह से उनका चूरा कर लिया है। अब चूरा कर लेने के बाद सिंपली ये जो आपने मिक्सचर रेडी किया हुआ है इसके अंदर आप ब्रेड को ऐड कर देंगे। अच्छा, ब्रेड इसके अंदर डालनी है, 2 अदद ब्रेड के स्लाइसेस पूरे आपने जो है वो इसके अंदर चूरा करके शामिल करना है इस मिक्सचर के अंदर, जो आपने चूरों का मिक्सचर रेडी करके रखा हुआ मसाले के साथ। तो तमाम चीज़ें इसके अंदर चली गई। अब बहुत अच्छे से आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छा, अगर आपको बहुत ज़्यादा ड्राई लगे, किसी स्टेज पे लगे कि आपको जो बाइंड नहीं हो रहा, तो फिर आप इसके अंदर 1 से 2 चम्मच ऐड कर दीजिएगा, या तो नींबू का रस, या सिंपली आप इसके अंदर थोड़ा-सा पानी, सिंपली 1 से 2 चम्मच पानी ऐड कीजिएगा, इससे ज़्यादा ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। ये देख सकते हैं ये बिल्कुल अब इकट्ठा हो चुका है। मैंने इसको बहुत अच्छे से जो है मिक्स किया था, मुझे पानी की ज़रूरत नहीं पेश आई। अगर आपको आए तो मैंने आपको बताया सिर्फ 1 से 2 चम्मच डालिएगा। अब आपको बताती हूँ, इसको चाहे तो गोल बॉल की शक्ल दे सकते हैं, कोफ्ते की शक्ल बना सकते हैं, और या इस तरह के कोफ्ते बना सकते हैं, बिल्कुल जिस तरह से कबाबों के लिए बनाया जाता है। तो सिंपली पहले बॉल बनाएंगे, इस तरह से बॉल बना के हल्का सा फ्लैट कर लेंगे, और फ्लैट करने के बाद इस तरह से, यानी और मोटे मोटे साइज़ के, छोटे साइज़ के, बड़े साइज़ के बनाना चाहते हैं अपने हिसाब से बना लीजिएगा। हल्का सा फ्लैट करेंगे और इस तरह से इसको कबाब की शेप दे देंगे। तो चाहें तो इस शेप में बना लें, या बॉल की शेप में बनाना चाहते हैं तो बॉल की शेप में बना लें, दोनों तरीके से आप बना सकते हैं। तो ये मज़ेदार से आपकी जो है वो कोफ्ते कबाब जो है वो रेडी हो जाएगा, बिना चिकन के, बिना आप इसमें मटन या बीफ का गोश्त या कीमा ऐड किए आप इसको बना सकते हैं। तो डिफरेंट तरह की रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दाल के तो आप खाते ही होंगे कोफ्ते कबाब, लेकिन इस तरह से आप जो है इस पहली दफ़ा जो है आप इसको बनाएंगे तो मज़े लेकर इसे नाश्ते के लिए आप बना के जो है एंजॉय कर सकते हैं, पराठे के साथ खा सकते हैं, शाम की चाय के साथ जो है एज अ स्नैक्स इसको जो है वो एंजॉय कर सकते हैं। सो इस तरह से बनाते जाएंगे, बनाकर इसको ढेरों ढेर आप फ्रीज़र में फ्रीज़ कर सकते हैं। महीना भर रखें, 2 महीने रखें, बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। लेकिन अगर आप इसके अंदर लेमन का जूस इस्तेमाल कर रहे हैं मिक्सचर बनाते हुए, तो फिर इसकी शेल्फ लाइफ थोड़ी कम हो जाएगी। सो इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप पानी शामिल कर लीजिएगा इसके बजाय, अगर आपने लंबे अरसे के लिए ज़्यादा ढेर मकदार में बनानी है। फिर एक अलग से बॉल लीजिएगा, वो आपने रेडी कर लिए थे। अब आपने क्या करना है, 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर इसके अंदर शामिल करना है, और साथ में थोड़ा सा पानी शामिल करना है, और पानी शामिल करके एक स्लरी सी रेडी कर लेनी है। अच्छा, इन कोफ्ते कबाबों को आप जो है इसी स्टेज पे बनाकर चाहें तो आप जब फ्रीज़ कर लीजिएगा, यानी कॉर्नफ्लावर लगाए बगैर। तो कॉर्नफ्लावर अगर लगाना है तो आपने उसी टाइम पे लगाना है जब आपने उनको फ्राई करना होगा, इससे पहले मत लगा के रखिएगा। तो इस तरह से पहले तो मैंने स्लरी रेडी कर ली, और ये कबाब भी रेडी हो चुके थे। कबाबों को रेडी करने के बाद ये दे सकते हैं, कुछ इस तरह से मैंने रेडी किए हैं। इसी स्टेज पर बगैर कॉर्नफ्लावर लगाए आप इसको जो है फ्रीज़ कर सकते हैं, ढेरों ढेर बनाकर। तो आप जो है इस तरह से किसी भी एयर टाइट जार में इसको सेव कर लीजिएगा। फ्राई करने की बारी आए तो सिंपल आपने क्या करना है, जो आपने स्लरी रेडी की थी आपने कॉर्नफ्लावर की बनाकर आप उसके अंदर इसको डिप करेंगे इस तरह से,
और डिप करने के बाद फिर दोनों तरफ से अच्छे से कोटिंग करनी है। इससे इससे क्या होगा कि जो अंडा लगाते हैं आप कबाबों पर, कोफ्तों पर, तो उसकी ज़रूरत नहीं होगी, ये टूटेंगे नहीं और एक ऊपर से एक जो लेयर आ जाएगी, वो लेयर की वजह से एक प्रोटेक्शन का काम करेगी और आपके जो कबाब होंगे, कोफ्ते होंगे, वो टूटेंगे नहीं। और सिंपली आप ऑयल गरम कीजिएगा, ऑयल गरम करते ही आप उसके अंदर ये डालते जाएँगे, कोटिंग करते जाएँगे इस तरह से, दोनों तरफ से अच्छे से लगाइएगा और लगाने के बाद गरम तेल के अंदर डालते जाइएगा। अच्छा, मैंने मीडियम फ्लेम रखी है, मीडियम यानी हल्की धीमी, और हल्की धीमी आँच पे इसे कुक कीजिएगा ताकि दोनों तरफ से अच्छा सा कलर आ जाए। तो आपने जो है वो तेज़ आँच नहीं रखनी है, हल्की धीमी आँच पे एक तरफ से हो जाए तो इसकी जो है साइड टर्न कर देंगे। तो इस तरह से दे सकते हैं। 1 से 2 मिनट गुज़र चुके थे, अब इसकी साइड टर्न कर देते हैं क्योंकि इसके अंदर कुछ भी ऐसा कच्चा शामिल नहीं किया गया है। सो इसलिए आप जो है इसको ज़्यादा देर कुक नहीं करिएगा, बल्कि इतना टाइम दीजिएगा, बस 1 से 2 मिनट लगें तो बस एक साइड जो है वो कुक हो जाए तो दूसरी तरफ साइड टर्न करके उसको भी अच्छे से कुक कर लीजिएगा। तो लीजिए जनाब, दोनों तरफ से अच्छे से कलर आने तक का वेट करना है और ये देख सकते हैं हो चुके थे बिल्कुल अच्छे से परफेक्टली। अब आप इस स्टेज पर अच्छे सा कलर आने तक यानी लाइट गोल्डन कलर आने तक आप इसे कुक कीजिएगा और ये देख सकते हैं जैसे कलर आया लाइट गोल्डन दोनों तरफ से अच्छे से कुक हो गए तो बस आपने इन्हें निकाल लेना है और गरम गरम इसे सर्व करना है। मनपसंद चटनी के साथ, केचप के साथ आप इसे सर्व कीजिएगा नाश्ते के लिए, शाम की चाय के लिए, तो बहुत ही बेस्ट है गाइस। तो सिंपल एक प्याली से ये इतने ढेरों ढेर मैंने बनाए हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर, चैनल रेसिपी करिए, इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मज़े मज़े की रेसिपीज़ के लिए इतनी यूनिक और मज़ेदार सी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो सिंपल आपने जो है कमेंट बॉक्स में भी बताना है और साथ ही साथ कोई क्वेरी हो, क्वेश्चन हो तो भी पूछ लीजिएगा गाइस। और इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना है गाइस। ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपने बनाई हुई ये रेसिपी कैसी लगी, घर वालों को कैसी लगी, क्योंकि इसका टेस्ट जो है वो थोड़ा डिफरेंट होगा। ये नॉर्मली आप कबाब कोफ्ते बनाते हैं, तो आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है। अपना ख्याल रखना है। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल द नेक्स्ट वीडियो, टेक केयर।